अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप लोग गाइस। कुछ वक्त पहले सऊदी अरब में अल्लाह के घर का तवाफ़ जो है वो बंद कर दिया गया था कोरोना वायरस के डर से। और आप देख सकते हैं कि परिंदे जो हैं वो अल्लाह के घर बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं, काबा का तवाफ़ कर रहे हैं। ये बहुत ही जो है वो खूबसूरत मंज़र था इस चीज़ का, क्योंकि कहा जाता था, एक कहावत थी कि कभी भी अल्लाह के घर का काबा का तवाफ़ रुक नहीं सकता। अगर इंसान करना वो छोड़ देंगे ये किसी हालात में, तो है अल्लाह अपने फ़रिश्तों को नीचे भेजता है कि आप जाके जो है वो फ़रिश्ते जो है वो अल्लाह के घर का तवाफ़ करते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत मंज़र है जो आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूँ। आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, अपने जो है वो फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर करें। बहुत ही खूबसूरत मंज़र है कि परिंदे जो है वो बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं। बहुत ही प्यारी जो है वो वीडियो है, मुझे बहुत अच्छी लगी। मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। अभी जो हालात इतने चल रहे हैं सऊदी अरबिया में कोरोना वायरस की वजह से, खौफ व हरास फैली हुई है, तो उसकी वजह से मैंने सोचा आप लोगों के साथ एक और जो है वो वीडियो शेयर की जाए। बहुत ही प्यारा मंज़र है, आप देख सकते हैं। एक साथ ही वो तवाफ़ करे जा रहे हैं बैतुल्लाह का, अल्लाह के घर का। बहुत ही खूबसूरत मंज़र है। अल्लाह ताला हम लोगों को भी जो है वो अपने घर का, अपने जो है वो काबे का जो है वो तवाफ़ करना नसीब अता फरमाए। आप सब लोगों को, आप सबकी फैमिली को नसीब अता फरमाए। एनीवे गाइस, ये बस वीडियो यहीं तक की थी। मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ, मुझे अच्छी लगी। For more latest Saudi Arabia news and updates regarding coronavirus or new rules and regulation and authentic news about Saudi Arabia, please subscribe to my YouTube channel. Trending videos for you. I will see you guys very soon. Inshallah. Take care of yourself. Allah Hafiz. Fi Amanullah.